Hello morning guys, this is Vikesh and you're watching RKL Vlogs guys. So आज फिर से आप लोगों को अर्ली मॉर्निंग का सवेरे सवेरे का वीडियो गाइस। अभी क्या समय संडे के दिन अर्ली मॉर्निंग चर्च जा रहा हूँ और ये चर्च जाते वक्त का वीडियो है गाइस। सो आज चलो भाई कुछ ना कुछ अपने व्यूअर्स के लिए अर्ली मॉर्निंग हैदराबाद का शहर कराते बोल के आज वीडियो बना रहा हूँ गाइस। और एक्चुअली 8 बजे तक पहुँचने का था, ऑलमोस्ट अभी 7:50 हो चुका है और चर्च के आसपास 10 किलोमीटर 10 या 11 किलोमीटर तक का डिस्टेंस है मेरे घर से। देखते हैं हम कितने मिनट तक पहुँचते हैं। और गाइस ये वीडियो बनाने का भी एक कारण है। वाई मीन्स लाइक पिछले वीडियो में भी मेरा ऑडियो में क्या ज़रा दिक्कत दे रहा था और उसके कारण से क्या तो प्रॉपरली क्लियर ऑडियो नहीं आ रहा था गाइस। सो आज मैंने फिर से कल ही मैंने इसको लाइक थोड़ा बहुत माइक का एडजस्टमेंट कराया हूँ और देखते हैं अभी कितना क्या वॉइस का क्लैरिटी रहता है। और मेन इशू क्या है बोलते भाई, मेरा जो ये विंड ब्लास्ट है ना, जो अपना वाइज़र है ना, डायरेक्टली अपने ये चिन के तरफ आता है हवा और उसके कारण से क्या ज़्यादा विंड के कारण से क्या मेरा वॉइस एकदम ब्रेक हो रहा है गैस। सो गोप्रो तो है बट यार जो वॉइस रहता है ना टॉप नॉच का, उस तरीके का वॉइस नहीं आ रहा है गैस। सो अभी चेक करते हैं कैसा आ रहा है। मेरे को बिल्कुल भी आइडिया नहीं है गैस। अभी लाइक 50 to 60 के स्पीड में है, 60-70 के स्पीड में गैस। और कितनी क्लियर आ रही है मुझे एग्जैक्टली नहीं पता भाई। अगर मेरा आज का एक्सपेरिमेंट पास सक्सेस होता है तो भाई मैं भी टेंशन फ्री हो जाऊंगा भाई। इसके बाद में मेरा ये लास्ट ऑप्शन था गाइस। अगर ये करने के बाद में भी नहीं हो रहा है तो भाई मुझे पक्का या तो माइक चेंज करना पड़ेगा, अपडेट करना पड़ेगा, इसके ऊपर कुछ ना कुछ अपडेट करना पड़ेगा भाई ये माइक का। एक्चुअली मेरा हेलमेट के आसो लाइक चिन के पास का जो छोटा गैप है, लाइक एग्जॉस्ट जैसा टाइप का, वो अपने को चिन कवर नहीं आता है। सो इसी कारण से क्या ये एयर ब्लास्ट है, एयर विंड है ना, एकदम टू मच चल जाता है। सो अभी कैसे वाइजर डाल के मैं चला रहा हूँ गाइस, 70 अबव है। भाई साहब RS का जो एग्जॉस्ट साउंड है ना भाई, एकदम टॉप नॉच लगता है यार, टॉप नॉच। अभी अकेले नहीं आ रहा हूँ, साथ में मेरा भांजा भी है, उसी कारण से वैसे ज़्यादा रैश ड्राइविंग तो नहीं करते हैं। ये देखो भाई, जब गाड़ी यार, मैं लड़कियों के अगेंस्ट तो नहीं हूँ बट यार अगर लड़कियाँ स्कूटी कुछ भी चलाती है और उन लोगों को ज़्यादा स्पीड नहीं चलना तो भाई अपने लेफ्ट साइड से जा सकते हैं ना भाई। क्यों बीच रास्ते से आराम से धीमी स्पीड में क्यों जाना है? राइट साइड तो ऑलवेज जो ज़रा स्पीड में रहेंगे वो लोग को ओवरटेक करने के लिए चांस देना चाहिए ना, बट नहीं यार। ये देखो भाई, सिगरेट पीते हुए चला रहा है और थोड़े में और अपने को चिपकाने वाला था भाई। सो दिस इज़ दी हब्सूगुड़ा एक्स रोड भाई। इस जगह में बहुत सारे यादें हैं भाई। अपना भाई मैं कैसे यहीं पला बड़ा हूँ बोलेंगे, और यहाँ पर कैसे एकदम बहुत सारे खूबसूरत यादें। और ये देखो भाई, ये रॉन्ग वे है भाई। ये देखो भाई, सिग्नल जंप करते थे लोग। सबर का फल मीठा होता है यार।
मुझे भी तो लेट हो रहा है, आप देख सकते हो ना 7:55 हो चुका है, फिर भी भाई क्यों सिग्नल जंप करना यार, क्यों हड़बड़ी करना, टाइम पे सिग्नल तो खुल जाएगा। चलो भाई अपना नंबर आ गया है, ये अपना ही है भाई। ये देखो ये बस वालों का अलग ही दादागिरी चलता है यार, सिग्नल गिरने के बाद में भी है ये अपने ये गवर्नमेंट बसेस, क्या ही बोलूँ यार, हर जगह में अपना राज चला दो यार। और गाइस इस एरिया को बोलते हैं तारनाका, और ये ऊपर का ब्रिज क्या है, सब ना मेट्रो का ब्रिज है भाई। अभी ये मेट्रो बनने के कारण से भाई काफ़ी प्लस पॉइंट हुआ है भाई, क्यों तो काफ़ी ट्रैफिक भी कंट्रोल हुआ है, प्लस भाई और अपने को कहीं जाना है तो भाई अपने को एकदम ज़्यादा एक्सपेंसिव भी नहीं, एकदम ठीक ठाक का प्राइस है, और जाम भी नहीं मिलेगा, और टाइम पे हम लोग पहुंच भी जाएंगे गाइस। ये भाई ओवरटेक करते हैं यार, भाई साहब अपनी मशीन का आवाज़ देखो भाई, चेक मारो यार, देखो भाई साइन होगा वो जाना सो। और दोस्तों इस जगह को बोलते हैं मेथीपुरा, ये अपनी सिग्नल लगी हुई है। चलो हम सिग्नल के टाइम में हम क्रॉस कर लेते हैं भाई। भाई साहब सिग्नल लगा हुआ है, ये ट्रक के कारण से, कार के कारण। चलो भाई टाइम तो है भाई, आराम से हम एग्जिट हो सकते हैं भाई। अब ये ट्रक कहाँ से जाएगा, और ये देखो भाई इन लोगों को क्या सब्र नहीं है यार, ऑलरेडी क्रॉस हो गई अपना लाइन। ट्रैफिक रूल्स ब्रेक करना बोल दो भाई, हैदराबाद में आके देखो भाई। ये भाई साहब हैदराबाद मेरे को ऐसा सीन मिलता है, ऑटो में भैंस को लेके जा रहे हैं, काफ़ी बड़ा भैंस है यार। सो भाई अभी हम लोग सिकंदराबाद एरिया में एंटर हो चुके हैं, और इस एरिया को जैसे संगीत बोलते हैं यार। यहाँ पर भी यार बहुत ही खूबसूरत मेमोरीज है, क्योंकि भाई मैं भी स्कूल इसी जगह में आता था। थोड़ा देख के लेके आते आगे,
सो इसी जगह में यहाँ से मेरा स्कूल स्टडीज़ किया। सो गाइस, और अपना ग्रीन सिग्नल गिर चुका है। इसी रूट से भाई बस जो संगीत बोला है ना, संगीत से उतर के यहाँ से इसी रूट से मैं अपने स्कूल को जाता था। ए भाई, ना राइट ना लेफ्ट, क्या तो भी है यार। चलो भाई, यहाँ से अपने को लेफ्ट लेने का है। और मैं भी स्कूल आते वक्त इसी रूट था भाई। सो जब भी आता हूँ ना इस रूट में, अपना बचपन का याद आता है यार। और ये इसी जगह में पढ़ा। सो और स्कूल भी देखिए भाई, ये राइट साइड में ऑरेंज कलर का बिल्डिंग दिख रहा है, यही स्कूल है भाई, 70D एडवांटेज हाई स्कूल बोलते। सो स्कूल की लाइफ क्या सो इसी में मैंने कंप्लीट किया हूँ गाइस। सो हम आ चुके हैं अपने फाइनल डेस्टिनेशन में भाई। चलो भाई, बहुत ही प्यारे भैया मिले। और अपने को ज़रा सेफ्टी भी देखना पड़ता है यार यहाँ पर। सो ये अमृता वाणी है। अगर उधर रखता है तो भाई बाद में भाई निकलना बहुत डिफ़िकल्ट टास्क हो जाता है गाइस। सो ये हम लोग अभी चर्च पहुँच चुके हैं भाई। सो गाइस, अभी हम लोग अमृता वाणी हमारे चर्च आ चुके हैं, अल्फ़ा ओमेगा नेपाली चर्च। सो अभी हमारा यहाँ से शुरू होता है हमारा संडे का जो कुछ भी प्लान रहता है, गॉड को वर्शिप देने का टाइम है। सो आज का वीडियो यहीं तक रख के मिलता हूँ अगले रोमांचक वीडियो में। टिल देन स्टे सेफ एंड स्टे हेल्दी, बाय।